दोस्तों कुछ भी बोलो यार, जब से ये मिली है ना तब से बहुत खुश हूं मैं यार। कितना भी सामान रखो आराम से आ जाता है। डिग्गी जो इतनी बड़ी है इसकी, है ना बेबी? हाँ बेबी। हाँ भाई बिल्कुल सही बात है। डिग्गी तो बहुत ही बड़ी है, लेकिन डिग्गी के साथ साथ मुझे लगता है कि इसका इंजन भी बहुत ही बड़ा और पावरफुल है। और हाँ, डिग्गी से याद आया, हो सके तो एक बार मेरा भी सामान रखवा देना भाई इसकी डिग्गी में। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?